हेलो। नमस्ते जी। नमस्ते, कौन? वो नया साल वो हो आपको? वो नया साल मुबारक हो भाई तुझे भी। बहुत कौन बढ़िया बोल रहा भाई? स्वागत। मैं बउआ बोल रहा हूँ। आपके सुख समृद्धि शांति आए। कौन बोल रहा भाई? बोला तो बउआ। बउआ कौन? मैं कौन भाई? आप कौन हो तो आपको पता होगा। मैं बउआ। अबे बकलोल क्यों कर रहा भैया सुबह सुबह? मैं क्या कह काम रहा है था बता। मैंने ना हाँ, न्यू ईयर में नया कस्में खाते हैं लोग। ठीक है। आपने तो रेजोल्यूशन बनाया कुछ? नहीं नहीं बनाया, ऐसा काम ही नहीं करता भाई नाम मैं। ही अच्छा मैंने किया है। अंडा छोड़ दिया मैंने। अच्छा, अंडा छोड़ दिया? हाँ क्यों लोग भैया कहते हो अंडा? लोग कहते हैं हाँ, प्रोटीन होता है। आप भी मानते हैं अंडे में प्रोटीन होता है? बिल्कुल होता है फिर भाई। तो सबसे ज्यादा प्रोटीन मेरे मार्कशीट में होना चाहिए था, लेकिन मैं छोड़ है क्या? है कि नहीं। अंडे में प्रोटीन होता है सबसे ज्यादा मार्कशीट में। और वैसे मेरे को अच्छा, टीचर लोग से बात करना छोड़ दिया मैंने। क्यों भाई? टीचर लोगों ने क्या मान ली तेरी? मुर्गा मुझे बनाती है टीचर। अच्छा। अंडा खुद देती है। अब बताओ ये क्या बात होगी क्या? मैंने एक क्या तू? सेकंड। मैंने रेजोल्यूशन क्या लिया? अंडा छोड़ा, टीचर से बात करना छोड़ा। स्कूल जाना भी हाँ, मैं सोच रहा हूँ छोड़ दूं, क्योंकि जानलेवा है। पूछो कैसे। उससे क्या क्या लॉजिक है भाई उसका? एक सेकंड। स्कूल का जो टेक्स्ट बुक होता है हाँ हाँ, वो कैसे बनता है? कैसे बनता है बता। आवाज सुनाता हूँ मैं आपको। ये हाँ जरा। ये क्या है? अच्छा, पेपर। पेपर हाँ से। ठीक है, पेपर से पेपर बनता है, कहाँ से ठीक है। बनता है? पेपर कहाँ से बनता है भाई? पेड़ से बनता है। पेड़ कटते हैं, है कि नहीं? हाँ कटते हैं। ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? पेड़ से मिलती है। पेड़ कट जाएंगे, बुक बन जाएगी, ऑक्सीजन घंटा मिलेगी, आदमी मर नहीं सकता। बताओ। अबे तू इंसान है क्या? ओए मत ना तो बोल। आवाज तो तेरी गधों वाली है, लेकिन बात तो लॉजिक वाली लॉजिक कर है रहा कि नहीं बताओ आप? बिल्कुल लॉजिक है बिल्कुल भाई, लॉजिक बिल्कुल है। लॉजिक। गर्लफ्रेंड को भी छोड़ दिया मैंने। क्यों, गर्लफ्रेंड ने क्या उसी तेरी? हाँ? गर्लफ्रेंड नहीं ऐसे थोड़ी। एक सुनना। तो फिर? ये कह रहा हूँ उसने बोला तेरे लिए कुछ भी करूंगी। अच्छा, मैंने कहा 47 का पहाड़ा बता। सही है भाई। वो- छोड़ दिया, बहुत सही है, नहीं वो तो यार- कल को वो तुझे बस करना। बड़ा वेला आदमी है, रख क्यों नहीं देता फोन?